पाकिस्तान के वजीर अजम इमरान ख़ान ने बुध के रोज़ इस्लामाबाद में कहा कि हिंदुस्तान मरकजी एशिया के कुदरती वसाइल को सीधे तौर पर फराहम करके मीशत में फ़ायदा हासिल कर सकता है अगर वह पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुक कायम करने में कदम बढ़ा ले इस्लामाबाद में दो दिन की सलामती मुदाक्रत की इब्तदा में इमरान खान ने कहा कि वह हिंदुस्तान के साथ अच्छे तल्लु चाहते हैं उनकी हुकूमत ने साल दो हज़ार अठारह में वजूद में आने के बाद पड़ोसी मुल्क के साथ अच्छे तल्लक के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाए हैं और जब तक हिंदुस्तान कदम नहीं बढ़ाता हम कुछ हासिल नहीं कर सकते वहीं हिंदुस्तान ने पिछले महीने कहा कि अगर पाकिस्तान बेहतर ताल्लुक चाहता है तो पहले दहशतगर्दी तशद और अदावत के माहौल का खा करे क्योंकि बातचीत और दहशतगर्दी एक साथ नहीं चल सकते और इसके खिलाफ मजीद पुख्ता इकदाम उठाए इमरान खान ने हिफाजत के मौजू पर तफसली बयान देते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के माबे कश्मीर हसास मुद्दा है और अगर हिंदुस्तान कश्मीरियों को अकवा मुतहद के तज् के मुताबिक हकूक दे तो मामले को सुलझाया जा सकता है जिसके सबब उन्हें मरकजी एशिया के ममालिक को सीधे सीधे पहुँच मिल सकता है जो उन्हें इकतसदी एतबार से काफ़ी नफा बख्श हो Продолжение